भाई और बहनों, ये देखिए, जब रिपेयर करते हैं, रिपेयर के बाद जब क्लम्प टाइट करते हैं तो ये सारा जितना भी केमिकल अंदर डाला जाता है रिपेयर के लिए सब धीरे धीरे बाहर आ जाता है। तो दोस्तों, ये फाइनली रिपेयर हो चुका है और कुछ इसके अंदर बाकी नहीं है। जो इधर आधर से खुले हुए हैं एजिस, उनको और क्लम्प अच्छे से लगा दिया जाएगा। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ये रिक्वेस्ट समझो, रिक्वेस्ट ही समझो, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए।